तो आज मैं आप सभी को विंडो एसी के मोटर का जब वायरिंग करते हैं ना, तो आप लोग जो एक गलती करते हो ना, उसकी वजह से ना क्या होता है कि जो मोटर होता है ना विंडो एसी का, वो आवाज़ करने लगता है। तो क्या कारण हो सकता है मैं सब कुछ बताऊंगा। वीडियो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कर लो भाई, ठीक है, सब्सक्राइब ही तो करना है। और क्या बोलते हैं कि आप देखिए ये एसी चल रहा है बिल्कुल अच्छी तरीके से और ये ठंडा भी कर रहा है बिल्कुल। लेकिन इसमें ना दोस्तों कोई टेक्नीशियन आया था तो कस्टमर बोल रहा है कि इसमें ना आवाज़ आ रहा है मोटर में से। लेकिन क्यों आ रहा है दोस्तों आप लोग पता है क्योंकि इसमें दोस्त एक गलती है, ठीक है। क्योंकि टेक्नीशियन जब आया था ना तो उसने क्या करा कि कैपेसिटर गलत लगा दिया। अगर आप गलत कैपेसिटर लगा दोगे पीछे मोटर में, ठीक है, तो क्या होगा कि मोटर आवाज़ करने लगेगा। तो हमेशा दोस्तों मोटर में जो कैपेसिटर लगेगा वही कैपेसिटर लगेगा हमेशा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इन्होंने क्या करा था, पंखे वाला लगा दिया था कंप्रेसर में और कंप्रेसर वाला लगा दिया था पंखे में वायरिंग, इसलिए ना ये मोटर आवाज़ करने लगा। तो आप लोग भी अगर मोटर आवाज़ करे तो कैपेसिटर को बदले और सेम वही कैपेसिटर लगा जो इसमें लगना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। वीडियो को लाइक करके जाइएगा।